नमस्कार मित्रों, आपका स्वागत है आयुर्वेद के रहस्य के 12वें अध्याय में। आज का हमारा विषय है सर्दी, खांसी और जुखाम। सर्दी, खांसी और जुखाम ये एक ही परिवार के रोग हैं और इनकी औषधि भी लगभग एक है। सर्दी, खांसी और जुखाम की औषधि से पहले आपको इस बीमारी के परहेज के बारे में जान लेना चाहिए, अन्यथा ये औषधियाँ किसी काम न आएंगी। सर्दी होने पर सबसे पहले ठंडी तासीर के खाद्य पदार्थ तथा पेय बिल्कुल वर्जित होने चाहिए। भोजन के उपरांत पानी न पिएं। भोजन के उपरांत पानी पीने से जठर अग्नि भोजन पचाने के स्थान पर पानी को गर्म करने में अपनी शक्ति लगा देती है, जो आपको सर्दी होने पर काफ़ी नुकसान पहुंचा सकती है। तले हुए तथा मीठे पदार्थों का सेवन न करें। सर्दी, खांसी और जुखाम की औषधियाँ इस प्रकार हैं। पहली, खांसी, जुखाम, एलर्जी, सर्दी आदि के लिए जिसे आप घर पर बना सकते हैं। इसके लिए आपको चाहिए तुलसी के पत्ते, तना और बीज तीनों का कुल वजन 50 ग्राम। इसके लिए आप तुलसी को ऊपर से तोड़ लें। इसमें बीज, तना और तुलसी के पत्ते तीनों आ जाएंगे। इनको एक बर्तन में डालकर 500 मिलीलीटर पानी डाल लें और इसमें 100 ग्राम अदरक और 20 ग्राम काली मिर्च दोनों को पीसकर डालें और अच्छे से उबालकर काढ़े को जब पानी 100 ग्राम रह जाए तो इसे छानकर किसी कांच की बोतल में डालकर इसमें थोड़ा सा शहद मिलाकर आप इसे 2 चम्मच ले सकते हैं। इसे आप दिन में 3 बार खाली पेट लें। दूसरा उपाय, अदरक के रस के साथ तुलसी का रस मिला लीजिए और हल्का गर्म करके शहद या गुड़ मिला करके सुबह खाली पेट, दोपहर और शाम को 1 चम्मच करके ले लीजिए। तीसरा उपाय, जुखाम के लिए 2 चम्मच अजवाइन को तवे पर हल्का भूनें और फिर उसे एक रुमाल या कपड़े में बांध लें और पोटली बना लें। उस पोटली को नाक से सूंघें और सो जाएं। चौथा उपाय, खांसी के लिए रोज दिन में 3 बार हल्के गर्म पानी में आधा चम्मच सेंधा नमक डालकर गरारे करें। सुबह उठकर, दोपहर को और फिर रात को सोने से पहले 1 चम्मच शहद में थोड़ी सी पिसी हुई काली मिर्च का पाउडर डालकर मिलाएं और उसे चाटें। अगर खांसी ज़्यादा आ रही हो तो 2 साबुत काली मिर्च के दाने और थोड़ी सी मिश्री मुंह में रखकर चूसें, आपको आराम मिलेगा। 5वां प्रयोग, गले की खराश या गले में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो, गला बैठ गया है, पानी पीने में तकलीफ हो रही है, लार निकलने में भी तकलीफ हो रही है, आवाज़ भर गई हो, इन सब के लिए 1 गिलास देसी गाय का दूध, 1 चम्मच देसी गाय का घी और 1/4 चम्मच हल्दी को मिला करके कुछ देर उबालना है। फिर उसको सिप सिप करके चाय की तरह पीना है। यह शाम को 1 बार करना है। अब मैं आपको सर्दी, जुखाम, छींक, खांसी, बुखार और अस्थमा के लिए एक औषधि बताने जा रहा हूँ, सीतोपलादी चूर्ण। सीतोपलादी चूर्ण आयुर्वेद की बहुत प्रसिद्ध औषधि है। जब सर्दी, खांसी, बुखार एक साथ ये सब हो जाए तो उसके लिए सीतोपलादी चूर्ण का प्रयोग करें। औषधि की मात्रा, सीतोपलादी चूर्ण 1 चुटकी अर्थात 1/4 चम्मच शहद में मिलाकर प्रातः और सायंकाल खाली पेट चटाएं। इससे छोटे बच्चों के सर्दी, जुखाम, छींक, खांसी, बुखार और अस्थमा जैसे रोग ठीक होते हैं। बड़े लोगों के लिए आधा चम्मच चूर्ण का प्रयोग करें। धन्यवाद।